और फिर भेड़िए ने मेमने से कहा, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। गले में खिच खिच। विक्स लो। विक्स में 6 औषधि तत्व हैं जो खिचखिच हटाएं। तो जब भी गले में खिचखिच हो, विक्स लो। गले में खिचखिच, गले में क्या करूं? विक्स की गोली लो, खिचखिच दूर करो। विक्स की गोली लो, खिचखिच दूर करो।